बेलगाम, बेलगावी, कुंदानंती। यहाँ की मिट्टी, यहाँ का मौसम, यहाँ का रहन सहन और यहाँ के मीठे मीठे लोग, और उन मीठे मीठे लोगों के बीच खिलखिला के लहराता हुआ हिंदुस्तान का तिरंगा, जो दिखने में तो हर तिरंगे के समान लगता है, पर सर उठा के देखो तो सर गर्व से ऊंचा हो जाता है। इस स्वतंत्र दिवस बेलगावी के हर उस हिस्से को हजारे की चंवेर का प्रणाम, जो बेलगावी का गर्व है।